बदलते मौसम में ये अपने बच्चों को ज़रूर पिलाएं अगर उनको सर्दी, खांसी या कफ जैसी कोई शिकायत है तो। इसको बनाने के लिए आपको लेना है 1 गिलास पानी, जिसमें आपको डालना है गुड़, साथ में आपको इलायची, इसके साथ आपको थोड़ी देर चलाना है, फिर काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा अजवाइन, और फिर आपको इसको चलाना है। और इसके बाद आप डालेंगे सूखी अदरक और इसके साथ थोड़ा सा नमक। इसको चला के आपको पका के इसे गाढ़े फॉर्म में कर लेना है और सुबह शाम इसे गर्म पानी के साथ 1 चम्मच आप ज़रूर दें। ये बहुत अच्छा है सर्दी खांसी के लिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़